there lived a ghost. He was known to be a killer and feared the most. के बहुत खराब रास्ता है इधर, और इधर है महाराष्ट्र, और इधर से ये गुजरात शुरू होता है। आप देख सकते हैं, बहुत बहुत प्यारा व्यू दिख रहा है इधर से। तो निकलते हैं आगे हम। तो गाइस, हम इधर गाड़ी अपने रास्ते पे लगा के इधर से हम पैदल जा रहे हैं। हम कहाँ जा रहे हैं आपको दिखाते हैं, रास्ते में पहुँच कर दिखाते हैं आपको हम कहाँ जा रहे हैं। इधर हम पैदल पैदल निकल गए हैं। इधर कोई रास्ता नहीं है, हम रास्ता बना के आगे चल रहे हैं। और इधर ये कुछ इस खाई का नज़ारा है इधर। ट्रैकिंग करके जा रहे हैं एक बहुत खूबसूरत जगह पे, जो हम आपको पहुंच के दिखाते हैं। तो गाइस, हम चलते चलते पहुंच गए इधर, आपको दिखाते हैं हम कहाँ आए हैं। तो गाइस, हम इधर आए हैं, ये सिड़वाई घाट जो महाराष्ट्र के बॉर्डर पे है, गुजरात और महाराष्ट्र के बॉर्डर पे है सिड़वाई घाट। ये बहुत गहरा है, एक बार जो नीचे गया वो वापस नहीं आएगा। ये बहुत सीधा नीचे है, आपको कुछ दिखेगा भी नहीं नीचे ज्यादा। वो उधर झरना बह रहा है, आपको दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा।
गाइस हम और आगे जा रहे हैं, जहाँ आगे से अच्छे से दिख सके। तो गाइस कुछ ऐसा सा नज़ारा है शिणवाई घाट का इस तरफ से, और नीचे वो बहुत बड़ा वाटरफॉल है, लेकिन इधर कैमरा में ज़्यादा छोटा दिख रहा है इधर। और अभी हम इस वक्त गुजरात में है, और हम उधर खड़े थे वो महाराष्ट्र था। ये शिणवाई घाट महाराष्ट्र और गुजरात के बॉर्डर पे है। अभी हम गुजरात में खड़े हैं, और थोड़ी देर पहले हम उधर थे जो महाराष्ट्र है। और कुछ ऐसा सा नज़ारा है इधर शिणवाई घाट का, वहाँ ऊपर से पानी आ रहा है। गाइस अब हम यहाँ से निकल रहे हैं, हमें काफ़ी दूर जाना है। इधर से 150 किलोमीटर है हमारा घर। तो हम इस ब्यूटीफुल नज़ारे को अलविदा कह के निकलते हैं धीरे धीरे घर की ओर। तो हमारा आज का ये व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइए। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय।